हेलो गाइस, फाइनली हमारे एम्पर 16 ग्लेशियर को हम लेवल 5 करने के लिए जा रहे हैं। अभी उसका 1 ईट एपिक बाकी है, अभी उसका 1 ईट एपिक हम करेंगे। चलो अपग्रेड करते हैं उसको। फाइनली हो गया है और उसको हम उसका रिव्यू लेने के लिए जाएंगे TDM मैच में। देखते हैं उसका 1 ईट एपिक कैसा दिखता है। लेट्स गो। Panic and